हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर एक बार फिर से। तो आज हम रिपेयर करेंगे सोनी का मोटेगी, जिसका मॉडल नंबर है STR-KM5। तो इसके अंदर हमारे पास ये जो फॉल्ट आया है इसके अंदर, ये नो साउंड में आया था। और यहाँ देखिए, जब हम इसको ऑन करते हैं तो रोम इनिट लिखा हुआ आता था डिस्प्ले पे। एक ये फॉल्ट था। फिर इसको दोबारा स्टैंड बाय से ऑन करते तो ऑन होता था। उसके बाद रोम इनिट हट जाता था। स्टार्टिंग में जब हम ऑन करेंगे तो रोम इनिट लिखा हुआ आता था, ठीक है। और दूसरा, इसमें साउंड भी नहीं आ रही थी। साउंड के लिए इसमें हमने रिपेयर तो कर दिया है, लेकिन इसको हम आगे के लिए नॉलेज के लिए इस वीडियो में बताए दे रहे हैं। तो ये देखिए, वहाँ एक आईसी लगी हुई है, देखिए इस बोर्ड में, वहाँ पर आईसी 2123 इसकी पोजीशन है, ठीक है। और इसकी दो 2 नंबर, 3 नंबर और 4 नंबर पिन पे अगर हमारा ऑडियो सिग्नल इनपुट हो रहा है तो यहाँ से साउंड आनी चाहिए, ठीक है। तो हमने स्कोप पे चेक किए तो इस टाइम ये साउंड, ये हमारे सिग्नल नहीं मिल रहे थे, ये वाले। ये देखिए यहाँ पर हमारा 24 मेगाहर्ट्ज का सिग्नल आता है यहाँ पर। ये ओके हो गया। वो पहले नहीं आ रहा था, यहाँ पर वोल्टेज आ रही थी 2.5 वोल्ट की, ठीक है। तो एक ये हो गया। और एक ये LRCK की पिन है, ये तो सबको मालूम है। ये LRCK की पिन है, यहाँ पे भी सिग्नल आ गया है। दूसरा एक की वाली पिन है, इसी के बगल से, ये है BCK। यहाँ पे देखिए, ये भी सिग्नल आ गया है। ये मैंने यहाँ मार्क लगाया है, देखिए ये 3 पिनें चेक करनी है। अगर यहाँ सिग्नल आ रहा है हमारा तो साउंड ज़्यादातर आनी चाहिए। अगर नहीं आ रहा है तो वो जो हमारी 2123 पोजीशन की आईसी है उसको हमें चेंज करना पड़ेगा। और हमारे फॉल्ट में इसमें क्या निकला, यहाँ सिग्नल तो आ ही नहीं रहा था। और दूसरा, यहाँ पर देखिए ये जो आईसी लगी हुई है, सिस्टम आईसी, ये सिस्टम आईसी वाली लगी है, देखिए 101 का लिखा हुआ है। जो ये वाली रेजिस्टेंस खराब थी हमारी एक, तो ये 101 नंबर लिखा हुआ है। जो ये वाली आईसी खराब थी, रेजिस्टेंस खराब थी, एरे 100 ओम की एरे है। और दूसरा, यहाँ पर ये एक आईसी के नीचे देखिए एक रेजिस्टेंस एरे लगी हुई है। ये वाली हमारी साइड से ओपन थी, मतलब किसी ने काम करने की कोशिश करी होगी, तो ये रेजिस्टेंस हमारी ओपन थी। ओपन मतलब यहाँ शोल्डिंग नहीं हो रही थी साइड में से। तो उसको शोल्डिंग किया तो हमारा रो मिनट वाला फॉल्ट निकल गया था। और इसको हमने रेजिस्टेंस को चेंज किया तो हमारा ऑडियो का फॉल्ट आ गया, क्लियर हो गया, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा इतना बड़ा कुछ काम नहीं था, तो हमने इसको ऑन कर दिया है। साउंड आ गई है, देखिए सुनाए तो। तो देखिए, ये हमारा परफेक्ट वर्किंग में हो गया सेटअप। ये फैन हमारे जब चालू होते हैं, जब ये हमारा हीट सिंक गर्म होता है। देखिए आवाज़ खोलूँगा तो एक फैन चालू हो जाएगा, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।